बारे में और दुनिया की जगह फिटनेस अच्छा है। एक टाइम में नॉलेज दे दी, यहाँ को दिखा लिया कहाँ की नहीं को बोलने नहीं जगह गया नहीं, कहाँ जाना था सब जगह चलेगा। लास्ट में सभी फोन में दिक्कत में आया हमारा, अभी बोल रहे अभी सुन को आना अलहमदिल्ला 70% मुझे आराम दिखा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मतलब ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ। अभी जो ये केस है तो इनका नाम और इनका डिटेल्स, इनको क्या तकलीफ है पूरा पूछेंगे। उसके बाद जो भी है ट्रीटमेंट इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। जी, आपका नाम? इरफान। कहाँ से आते हैं? जी, आपको क्या तकलीफ है? हिप। ओके, कितने ईयर से है? 1 साल से। जी, कब से शुरू हुआ और कैसा शुरू हुआ आपको? ये क्या को हाँ, और कहीं भी नहीं बताया आपने? उसके बाद इंजेक्शन मात्रे ओके, बोलिए तो कम होता जी छोड़ जी, देंगे मन, फिर चलो जस्ट एक रिलैक्स करता। रिलैक्स होता हाँ। जैसा कि 4 दिन में 5 दिन हाँ, होता। ओके, ओके। फिर स्टॉप होता है इंजेक्शन ओके। फिर चालू होता जी। रिसर्च करते रहता, खाली इंजेक्शन खोल बोला ये वो सब क्या जी जी जी, लास्ट में ऐसा तुम्हारा इंशाल्लाह। आप वॉक करो उधर से। वॉक करो। नो, वॉक सीधा नहीं कर सकते, जैसे कि बहुत तकलीफ है। अभी नीचे बैठ सकती नहीं होता। जी, बैठो। कितना होता बैठो। हाँ, अदब कितना होता ट्राई करो। नहीं होता क्या नहीं आता नहीं आता नहीं। ओके जी, आ जाओ वहाँ पे लेटो। ऐसा पैर उठा को रखना, जैसे कि ऐसे ही नहीं आता। नीचे छोड़ो पैर, ऐसा उठा को छोड़ना, ऐसे उठा को रखना, ऐसा सपोर्ट देना आपने। देखो, लेट जाओ। ये जो है ना, थोड़ा आगे, ये जो है यहाँ पे नर्व ऐसा पलट के है। ओके, ये नर्व की वजह से आपको ये जो ब्लड सर्कुलेट नहीं हो रहा, देखो ये पूरा ब्लॉक हो रहा है। यहाँ पे पेन है और आपका जैसे पैर भी बारीक हो रहा। जी, हो रहा है या नहीं हो रहा? और ये जो पूरे नर्व सिस्टम है ब्लॉकेज है, और ये आपका हिप जो बोन है तो उसे कैल्शियम नहीं मिल रहा। ओके, तो अभी डॉक्टर्स क्या बोल रहे हैं आपको? रिप्लेस हिप बोन रिप्लेसमेंट करना। तो क्यों बोले थे? ये नर्व की वजह से। तो आप पहले आते ना, एक बार में या 2 बार में अल्हम्दुलिल्लाह ये नर्व बिठाने के बाद क्लियर हो जाता। अभी आपका जो पोजीशन है वो पोजीशन 1 टाइम में या 2 टाइम में नहीं होता है, क्योंकि तो इन्हें पूरे नर्व को ब्लॉक कर लिया। तो हिप बोन को क्या हो रहा है, आपका कैल्शियम नहीं पहुंचा। ये चीजें ये पूरे ये सब है ना, ये पूरे नर्व में ब्लॉकेजेस है। ये पूरा ब्लॉकेजेस है। तो ये ब्लॉकेजेस की वजह से आपको क्या हो रहा बोलते हैं, कैल्शियम जो है हिप बोन को मिलना तो वो नहीं मिल रहा, तो उसकी वजह से वो बोन खोखला हो गया। तो हाँ वही, वो जो खोखले की वजह से क्या हो रहा बोले तो नोकाड़ को रिप्लेस करना करके आपको। हाँ जी, बैठो जी, अभी बोलो। वो भी वो करे तभी
बॉल चेंज कर तो भी उसका भी गारंटी देता हूँ। गारंटी। मैं 5-6 हॉस्पिटल में सब जगह दिखाया, बड़े जी। बड़े हॉस्पिटल में जी, दिखाया, जी। चेंज करती है उसकी गारंटी देता हूँ। जी। अभी जो मैं 1 साल भी आ सकता है, 2 साल भी आ सकता है, वो आया तो 5 साल भी आ सकता है, जी। उसके बाद फिर चेंज करना ही पड़ेगा। हाँ, पर 5 इयर्स को आप फिर चेंज करते रहना, तो ऐसा है। 5 इयर्स तक भी आ गया तो नहीं तो 1 साल को 2 साल को हाँ, चेंज करना। 2 इयर्स को एक बार चेंज करना। तुम्हारे नसीब को 5 इयर्स आ सकता है, आया तो नहीं तो 2 इयर्स को चेंज करना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से अभी मैं ट्रीटमेंट करता हूँ, तो अब पर सेक्शन फर्स्ट सेक्शन हो रहा है, तो इस सेक्शन में इनको कितने चेंजेस होते हैं खुद इनकी जबानी बोलती। अभी ट्रीटमेंट भी लो, जो इलाज कर रही हो, उसके बाद देखेंगे फिर इनको जो पैर उठाने नहीं हुआ, वॉक का स्टाइल, ये सब अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा सा चेंजेस। हाँ, बस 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 फ्री छोड़ो, फ्री छोड़ो, फ्री हाँ, फ्री छोड़ो, जस्ट रिलैक्स करो, रिलैक्स करो, रिलैक्स करो, छोड़ो, फ्री आराम से। ऐसा स्टेट जरा उधर जाओ, फ्री छोड़ो, फ्री आराम से, सो जाओ। अभी नॉर्मली उतरो होते, जैसे कि अभी ये पहले उठने नहीं होता था, उठो, हाँ, ये पैर उठा को नीचे छोड़ो, ओके। देखो, जब फर्स्ट मैं जब टेस्ट कराया तब ये पैर उठता नहीं था, वो भी उठाओ, अब और उठा कर रखो, ऐसा चाहे स्टॉप करो, फिर देखो कर रहा। पर आज एक सीटिंग में अल्हम्दुलिल्लाह जो सर्जरी था, जो रिप्लेसमेंट करना करके बोल रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बार में इतना इलाज हो गया है, तो खुद इनसे पूछे कैसा है, वॉक करो, पहले सबको वॉक करो, वॉक करो, क्लीन से वॉक कर सकते थे आप, ये था फास्ट। जी जी, कैसा था बोलो, इधर ही था वो। जी जी, क्लास था, अभी सीधा है। जी ठीक है, तो आप क्या बोलना चाहते हैं? बोलने मेरी जगह गया नहीं, कहाँ जाना था सब जगह चलेगा। लास्ट में सभी फोन में दिक्कत में आया, हमारा फिर बोला आना अलहमदिल्ला 70% मुझे आराम दिख रहा है। फर्स्ट सेक्शन में 70% रिलैक्स है। नहीं, सिराज चढ़ने नहीं होता था, अब मैं आया ना, वहाँ चलने का आना नहीं हो, हम भी रेलवे स्टेशन से यहाँ तक बहुत वाकिफ है, टू व्हीलर मंगा को वहाँ से एक 20 कदम चलना नहीं होता मुझे। फ्री दिख रहा है, ट्रीटमेंट के बाद में फ्री है। ट्रीटमेंट के बाद अलहमदिल्ला 70% पहले ये उठा रखना था थोड़ा। जी, अब अभी ट्रीटमेंट आप ASL सेंटर कराए, तो अभी वो उनके बारे में क्या बोलना चाहते हैं और ट्रीटमेंट के बारे में क्या बोलना चाहते हैं? ट्रीटमेंट के बारे में और दुनिया की जगह फिटनेस अच्छा है, एक टाइम में नॉलेज दे दी, यहाँ को दिखा लिया बहुत अच्छा है। मैं दिखाई नहीं, विकास नहीं है, हर जगह दिखा लिया मैं, यहाँ से महाराष्ट्र को जाकर दिखा था मैं नहीं।
जहाँ मर्जी की मैसूर इच्छे आपको दिखाने में सुकून यहाँ बन जाओ। ठीक है अब इंशाल्लाह बैठो ऐसा बैठ पर 1 साल होगा हम जी। खाना भी बहुत बच्चे नीचे बैठ को खाना मुझे पसंद है, तब तो बैठने नहीं होता मजबूरी से। अभी तब पूरा तुम्हारे साथ फर्स्ट सेक्शन में आप बहुत आराम से बैठ कर नीचे खाना खा सकते। ओके सर, तुमने जो टेबल टेस्टिंग ऊपर। करे तुमने कैसा दिखा, उनकी टेस्टिंग कैसी दिखी तुम्हें? बहुत अच्छी दिखी। ओके आगे तुमने आगे दिखाया हमें, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा तो फोन भी नहीं करे। यहाँ एक बात में अच्छी माशाल्लाह 70% म्हणजे फ्यूल है इसका तुमने क्या तो भी खाने पीने क्या तो भी परहेज क्या तो भी बोलिंग की? नहीं क्या भी नहीं बोली। ओके फिर अभी आपका एक सेक्शन में इतना है तो सर क्या तुमने क्या तो भी ज्यादा सेक्शन ज्यादा महीने क्या तो भी बोलिंग की? वारम में एक माना है बोली, एक 4 वारम हुआ उसकी दवा क्या होती है 1 महीने की तो बोली। तुम्हारा एवीएन का प्रॉब्लम था राइट? ऑपरेशन करना है तो बोले। ओके एवीएन तुम्हारा डिसलोकेशन का। हालांकि मैं ऑपरेशन को जाना था सर, ये ऐड देख लो मैं आ रहा था मेरा भाई बोलने में, हालांकि मैं पूरा हॉस्पिटल में छे। ओके इंस्टेड ऑफ सर्जरी तुम्हारा ये रिलैक्स है। ओके वो भी एक सेक्शन में। ये पता नहीं माशाल्लाह कितना की सुधार आया। ओके अगर नर्व का जो है नर्व का प्रॉब्लम एक सेक्शन में भी क्लियर हो सकता है या फिर इट टेक्स टाइम, समटाइम्स टाइम भी लेता है, वो आपकी बॉडी पे भी जाता है। ओके अभी आपको सर का ट्रीटमेंट सर का चेकिंग सब सेटिस्फाइड है? बहुत अच्छा दिखा। ओके पूरा दोस्त है ना सब भी देखना पूरे, पहले की चलन पूरा इन्हों देखो आपकी चलन भी देखे ना जी। बिफोर वीडियो भी लेके हैं बिफोर आफ्टर, तो उसमें नॉर्मली चेंजेस मालूम होता है क्योंकि ये खुद अदब से बैठ नहीं सकते थे। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से खुदा ताला हर वक्त में बता के शफा बेशक देता है, तो उसे सही इलाज होना, तो सही तरीके से जब नर्व सिस्टम में बहुत सारे प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं, सिर्फ थोड़ा प्रॉब्लम रहता है बट उसके इश्यूज बहुत ज्यादा लगते हैं, जो वो मेन नर्व पे इलाज होता है तो अल्हम्दुलिल्लाह शिफा हासिल होती है। सर अभी इनका एवीएन का प्रॉब्लम था जी। अभी आप नर्व क्लियर करें जी। तो एवीएन ऑटोमेटिकली क्लियर हो जी जाएगा? अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें क्या होता है बोले तो अभी नर्व को मैं रिलीज किया हूँ, नर्व जैसे रिलीज होती है वैसा जो ब्लड ब्लॉकेज हो गया है, जो ब्लड सर्कुलेट स्टार्ट हो जाएगा। अभी अल्हम्दुलिल्लाह अभी से इनका ब्लड सर्कुलेट हो, अभी ये वॉक परफेक्ट कर रहे हैं, इलाज हो गया अभी, तो इनका इलाज अभी कंप्लीट होके नहीं है। तो जैसे कैल्शियम बनना, अभी बोन रिप्लेसमेंट के लिए सर्जरी के लिए बता के हैं, तो उसको कैल्शियम पहुंचना, अभी उसके लिए कैल्शियम पहुंचाना, उसको मेडिसिन देना, इसमें नो साइड इफेक्ट। जो हमारे ट्रीटमेंट में काटना, आदमी को तकलीफ देना, ऐसा कुछ नहीं होता। सिंपल सी जस्ट 2 मिनट्स का ट्रीटमेंट होता है। वो 2 मिनट में हम क्या करते हैं, नर्व को बिठा देते हैं। जैसे नर्व बैठ गया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। जैसे पेशेंट है अभी एग्जाम्पल यही है, जैसे आए थे कुछ, अभी जा रहे हैं शिफा हासिल है, तो इसका पाक परवरदिगार का करोड़ों शुक्र है फर्स्ट ऑफ ऑल, क्योंकि वो शिफा देने वाला है। 2 दिन में मेरा ऑपरेशन होने वाला था। जी देखिए 2 डेज अभी इनके जितने भी टेस्टिंग है, MRI है, हर एक चीज, ये ओनली मुझे फोन में बताए ऐसा है करके। मैं इनको बोला इसकी जरूरत नहीं है, आप आओ, मैं आपको खुद चेक करूंगा करके। ये कल मुझे बात किए थे, तो आप क्या बताया मैं आपको पहले इनको इधर ही आओ जरा। पहले इनको बुला के लाओ, मैं पहले इनको टेस्ट कर लेता हूँ, टेस्ट कर लेके देख के क्या इसमें रिजल्ट होता है कि इंशाल्लाह बहुत अच्छा सर्विस हुई, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट हुआ इंशाल्लाह। अभी 3 मंथ्स का 4 मंथ ये देखें इंशाल्लाह पूरा रिकवर हो जाए करके बोल। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से कोई भी नर्व के रिलेटेड जो केसेस में तकलीफ उठा रहे हैं तो उनको उतनी तकलीफ उठाने की जरूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह एक बार वो विजिट करें, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से उनको शफा हासिल हो। सर्जरी के बदल विदाउट सर्जरी, विदाउट साइड इफेक्ट और विदाउट बेड रेस्ट भी नहीं है। अभी मैं इनका ट्रीटमेंट किया तो इनको मैं एक ही बात बोला,
बेड रेस्ट नहीं करना। नो बेड रेस्ट। हमारे ट्रीटमेंट में कोई सा भी ट्रीटमेंट करता हूँ, नो बेड रेस्ट। एक दिन का भी बेड रेस्ट नहीं बोलते। बिना बेड रेस्ट के आप बिना साइड इफेक्ट के शिफा हासिल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ओके सर, थैंक यू।